الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه من أهل الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. تمام طرح کی تعریفیں اس ذات بابرکت کے لیے خاص ہیں جس ذات نے ہمیں ایمان جیسی عظیم دولت نصیب فرمائی اور اسلام جیسی عظیم نعمت سے نوازا اور قرآن جیسی عظیم کتاب نازل فرمائی اور میرے اور آپ کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسے عظیم شخصیت کو مبعوث فرمائے اور لاکھوں درود و سلام ہو رحمت للعالمین خاتم الانبیاء والرسل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جنہوں نے اللہ کی امانت کو بخوبی ادا کیا اور ہمیں ایسی شاہراہ پہ چھوڑا جس کی رات بھی اجالے کی طرح روشن. معزز سامعین، آج کا یہ موضوع جو آپ کے سامنے پی پی ٹی کی شکل میں ہے، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات. اللہ سبحانہ و تعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں، اور آسمانوں اور زمین کی پیدائش اور تمہاری زبانوں اور رنگوں کا اختلاف اس کی نشانیوں میں سے ہے، بے شک اس میں علم والوں کے لیے بے شمار نشانیاں ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات بابرکت ذات، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہم سب پر ڈھیر سارے احسانات ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں: وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر آپ اللہ کی نعمتوں کو حساب کرنے لگ جاؤ تو عمر بیت جائے گی، حساب کر نہیں پاؤ. بے شمار نعمتیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہم پر ہیں، جن میں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کچھ نعمتوں کا تذکرہ اللہ نے اس آیت میں فرمایا ہے. چنانچہ اللہ نے فرمایا: وَمِنْ آیَاتِهِ، یعنی اللہ کی نشانیوں میں سے کچھ نشانیاں یہ ہیں. کیوں نشانیاں اللہ نے کیوں کہا؟ نشانیاں اس لیے کہا تاکہ اس کو دیکھ کر ہم اس ذات کے تک معرفت حاصل کریں جس ذات نے ہمیں ان نعمتوں سے نوازا ہے. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کی جو نشانیاں ہیں وہ خود ہماری اپنی ذات ہے. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں: وفی انفسکم افلا تبصرون، بہت ساری نشانیاں تمہارے خود میں ہیں، تمہاری پیدائش میں ہیں، تمہارے جسم کی ساخت میں ہیں. آپ دیکھیں، دو آنکھیں ہیں ہماری، دو آنکھوں کی حفاظت کرنے والے پلکیں ہیں، بھویں ہیں، ناک ہے، ٹھیک ہے، منہ ہے، اس میں زبان ہے، 32 دانت ہیں، ٹھیک، ہاتھ ہے، پیر ہے، جسم کی جو ساخت ہے جس کو دیکھ کر ہم اپنے آپ کو بڑا خوبصورت مانتے ہیں، بڑا سمارٹ مانتے ہیں، بڑا ہوشیار مانتے ہیں اور بڑا مالدار سمجھتے ہیں اپنے آپ کو. لیکن یہ ساری جو نعمتیں ہیں یہ کس کی عطا کی ہوئی ہیں؟ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عطا کی ہوئی ہیں. تو ان نعمتوں کے دینے والی ذات، عطا کرنے والی ذات اللہ کی ہے.
यानी हमारे अपने नफ्स को देखकर, हमारे अपने जिस्म को देखकर, हमारे अपने साख्त को देखकर, हमारे स्ट्रक्चर को देखकर हम अल्लाह सुबहाना तआला की मारिफत हासिल करना चाहिए। सिर्फ मुसलमान नहीं बल्कि दुनिया का हर फर्द उसके लिए, अगरचे कि कोई किताब ज़िंदगी हो ना हो, कोई किताब पढ़े ना पढ़े, वो खुद उसका अपना जिस्म खुद जो है उसके लिए खुली किताब है, जिसको देखकर वो अपने खालिक का पता लगा सकता है। जैसा कि एक मोबाइल फोन को देखकर हम समझते हैं कि इसका ईजाद करने वाला फलां है कि ये प्रोजेक्टर है, इसका ईजाद करने वाला फलां है, लैपटॉप है, इसका ईजाद करने वाला फलां है, माइक है, इसका ईजाद करने वाला फलां है। तो फिर ये सारी चीज़ों को ईजाद करने वाला जब इंसान है, तो फिर इस इंसान का ईजाद करने वाला कौन है? अल्लाह सुबहानहु तआला है कि तो अमिन आयात ही, तो अल्लाह सुबहानहु तआला फरमाते हैं तुम्हारी पैदाइश में भी, जमीन और आसमान की पैदाइश में भी अल्लाह सुबहानहु तआला की बेशुमार निशानियां हैं। मिसाल के तौर पर आप देखें, जमीन पानी की तरह नरम नहीं है, जमीन सख्त है, और इस जमीन पर बहुत भारी भरकम पहाड़ भी अल्लाह सुबहानहु तआला ने, पहाड़ों का सिलसिला अल्लाह ने रखा है कि। और इसी तरीके से अगर आप देखें कि जहाँ लहलहाती खेतियाँ आपको नज़र आती हैं, वहीं आपको फल से भरे हुए दरख्त भी नज़र आते हैं, और महकते फूलों से सजे हुए बागीचे भी हमें नज़र आते हैं। ये सारी सजावट किसकी है? ये सारी खूबसूरती किसकी है? ये सारी रंगीनी किसकी है? किसने ये रंगीनी जो है इस दुनिया में जो है बसाई है? सिबगत अल्लाह वमन अहसन मिन अल्लाह सिबगत। अगर इसमें से किसी भी फूल का रंग इंसान उससे बेहतर बना ही नहीं सकता, उसके जैसा बना नहीं सकता। तो चुनांचे अल्लाह का जो रंग कायनात में हमें नजर आता है, इससे बेहतर रंग किसी का हो ही नहीं सकता। बात समझ में आ रही कि नहीं? तो मुअज़्ज़ज़ सामईन, कि हमारे अपने रंगों के ताल्लुक से हम देखें, गौर करें, हमारी जुबान किसी की अरबी है, किसी की फारसी है, किसी की उर्दू है, किसी की अंग्रेजी है, किसी की फ्रांसी है कि? अलग अलग जुबानें हैं, है कि नहीं? और उसके बाद आवाजें देखें आप, शक्लें देखें, अगर सब की शक्ल ये होती कितने कंफ्यूज हो जाते हम, और सब की सुर यानी आवाज एक ही होती तो फिर पहचानना मुश्किल हो जाता। चाहे हो सकता है एक आदमी दूसरे आदमी की शक्ल से मिलता हो, एक ही शक्ल के हो सकता है सात आदमी आपको मिल जाए, लेकिन एक ही आवाज शायद उन सब की भी नहीं होती। तो अल्लाह सुबहान तआला कुछ ना कुछ यूनिक चीजें जो है हर आदमी में रखता है। तो चुनांचे ये जो सारी निशानियां हैं, इन निशानियों को देखकर इसकी खालिक हकीकी जो है अल्लाह सुबहानहु तआला, उस खालिक हकीकी की मारिफत हमें हासिल करना ज़रूरी है। और इसी तरीके से मुअज़्ज़ज़ सामईन, आसमान को आप ले लें, आसमान के सितारों को आप ले लें, आसमान के चांद को आप ले लें, आपके आसमान के सूरज को लें, आसमान से बरसते हुए जो बरखा है बारिश को आप ले लें, चलती हुई हवाओं को आप ले लें, ज़मीन की जो बिछावट है इसको ले लें आप, कौन सी नेमतें? फबी अय्य आला रब्बिका मा तुकद्दिबन, कितनी नेमतें हैं अल्लाह सुभान, किस किस नेमत का इनकार हम करेंगे? एक नेमत का इनकार आप करोगे, दूसरी नेमत आपके सामने आ जाएगी, दूसरी नेमत का इनकार करो, तीसरी नेमत खड़ी रहेगी, तीसरी नेमत का इनकार करोगे, चौथी पांचवी छठी नेमतों की भरमार लग जाएगी, आदमी इनकार करते करते थक जाएगा। चुनांचे अल्लाह के रब की एक रब, अल्लाह के रब होने का जो इनकार है वो खुद के मौजूद होने का इनकार के बराबर है। सुनांचे अल्लाह सुबहाना तआला की जात से दुआ है कि ये जो अलग अलग ज़ुबानों वाले हैं, अलग अलग तबीयत वाले लोग हैं, अलग अलग ज़ुबानों वाले हैं, अलग अलग तबीयत हैं, है कि नहीं? अलग अलग हमारी नफ्सियात है, अलग अलग हमारी मैंटालिटी है, तो हमें लोगों को समझना है कि नहीं? लोगों के साथ मामला करना है, क्योंकि सारे के सारे जो लोग हैं वो अल्लाह सुबहाना तआला के बंदे हैं। कुल्लुकुम मिन आदम व आदम मिन तुराब, कि तुम सब आदम अलैहिस्सलाम के औलाद हो, और आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुबहान तआला किससे पैदा किया जी? मिट्टी से अल्लाह सुबहान तआला ने पैदा किया, ठीक है। आज हमारी नुमाइश को आप ले लें, सारी की सारी नुमाइश मिट्टी है, मर्ज़ा समय सारी की सारी नुमाइश मिट्टी है। कपड़ा आप देखें कहाँ से बनता है, मिट्टी से जो चीज़ निकलती है उसी से बनता है। कालीन किससे बनती है, मिट्टी से जो चीज़ निकलती है उसी से बनती है। कांच किससे बनता है, रेत से बनता है। जो बड़ी बड़ी जो इमारतें हैं किससे बनती हैं, मिट्टी से बनती हैं, पत्थर और दीगर चीज़ों से। तो सारी की सारी चीज़ मिट्टी ही से हमारी शान है, और आखिर में ये सारी की सारी शान ख़त्म होकर उसी मिट्टी के हवाले हम हो जाएंगे। तो दुनिया का कोई जो है गारंटी नहीं है, दुनिया की कोई
गारंटी नहीं है। हमें चाहिए कि इस दुनिया को आखिरत की खेती समझें और इस दुनिया में वो काम करें जो अल्लाह सुबहाना तआला को खुश करते हों, अल्लाह सुबहाना तआला राज़ी करते हों। चुनांचे यहाँ कुछ चीज़ों को आप लोगों के सामने रखते हुए मैं आगे बढ़ने की कोशिश करूँगा। इंशाल्लाह ये कुछ अलग ही आपको तजुर्बा होगा, इंशाल्लाह जो आम तौर पे जो मुहादरा होता है उससे थोड़ा हट कर बस। तो यहाँ नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा की रिवायत है, समियतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल अल अरवाह जुनूदुम मुजन्नदा फमा तआरफ मिनहा इख्तलफ वमा तनाकर मिनहा इख्तलफ। है कि नहीं? आज अगर आप देखें एक आदमी को देखते हैं आपको लगता है कि इनसे बात करना चाहिए, इनसे ताल्लुकात बढ़ाने चाहिए या इनकी महफिल में जानी चाहिए। हम भी देखें, आपका इलाका अलग है, मेरा इलाका अलग है कि नहीं? और मेरा लहजा अलग है, आपका लहजा अलग है, आपका फैमिली बैकग्राउंड अलग है, हो सकता है हमारे दरमियान खून का रिश्ता हो ना हो, लेकिन इन सारी चीज़ों के बावजूद कोई चीज़ हमें हाँ इकट्ठा कर रही है, कोई ना कोई ऐसा मुहर्रिक है ना, पुश करने वाली चीज़ है जिसकी वजह से हम यहाँ आए हैं। अगर हमारा दिल नहीं करता तो हम दूसरी जगह जाते, क्यों इधर आते? चुनांचे इसी हकीकत को बयान करते हुए अल्लाह सुबहाना तआला ने नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबानी जो है इस बात को हम तक पहुँचाए हैं। आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की रिवायत है, उन्होंने कहा मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, तमाम अरवाह मुजतमा लश्कर हैं, रूहें तमाम जो रूहें हैं ये लश्कर की मानिंद है, एक फौज की मानिंद है, एक मिलिट्री की मानिंद है, जुनूदुम मुजन्नद जो एक जगह जमा है, जो एक जगह जमा है। उसके बाद जिस जिसने एक दूसरे को पहचाना वो दुनिया में एक दूसरे से वो रूह क्या है मोहब्बत करती है, जो जो रूह आलम अरवाह में एक दूसरे को उनकी पहचान वहीं हो गई तो दुनिया में आने के बाद से उनसे वो करीब हो जाते हैं, उनसे उनके ताल्लुकात बन जाते हैं, उनसे उनकी मोहब्बत हो जाती है। उसके बाद और जिस जिस रूह ने वहाँ एक दूसरे की पहचान ना की वो यहाँ एक दूसरे से बेगाने रहते हैं, बाजू बाजू ही रहेंगे, इसका चौखट यहाँ उसका चौखट यहाँ, हो सकता है 15 साल बीत जाए, 20 साल बीत जाए, 30 साल बीत जाए, बल्कि ज़िंदगी बीत जाए, लेकिन बेगानगी ऐसे ही बाकी रहे। उसकी वजह क्या है? उसका दिल नहीं मिल रहा है, उसका दिल नहीं मिल रहा, उसका दिल मायल नहीं हो रहा है। चुनांचे हमें लोगों के ताल्लुक से जानना ज़रूरी है कि कौन कैसे तबीयत के लोग हैं, किसकी नफ्सियात कैसी है, किससे मामला हमें कैसा करना चाहिए, दीन इस मामले में हमारी रहनुमाई क्या करता है, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे तो इंशाल्लाह ज़िंदगी गुजारने का जो हमारा निज़ाम मुश्किल नज़र आता है इंशाल्लाह वो निज़ाम आसान हो सकता है। माज़ा सामईन, जैसा कि हम सुनते हैं नलगुरु नालगुर खाल, लोग अलग अलग है कि हर आदमी अपने अपनी जगह है, बिल्कुल यूनिक होता है। तो लोगों में कुछ ऐसे लोग होते हैं अगर वो आपके दरमियान हैं तो आपको महसूस नहीं होगा कि वो हैं, अगर वो चले भी जाते हैं तो आप बहुत ज़्यादा उनके चले जाने का अफसोस भी नहीं करोगे, और ये बहुत अच्छे लोग होते हैं, लेकिन बिल्डअप इनके पास नहीं होता, बिल्डअप इनके पास नहीं होता। अगर है अच्छी बात है, आप साथ में ले लेते हैं उनको, अगर नहीं भी है तो बहुत ज़्यादा फ़र्क उनके ना होने से नहीं होता, बिल्कुल हल्के फुल्के लोग होते हैं तो जिनके होने और ना होने से बहुत ज़्यादा आदमी जो है उनको खोता नहीं है, और उसी में से अच्छे ही लोग हैं, लेकिन उनके दूर होने से अगर वो होते हैं तो लगता है कि बहुत बड़ी चीज़ हमारे दरमियान है, और जब वो दूर हो जाते हैं या उनका इंतकाल हो जाता है तो हमें फील होता है कि सारी दुनिया हमसे लुट गई, ऐसा फील होता है, क्योंकि उनका अपना अमल होता है, उनका अपना किरदार होता है, उनका अपना लाइफस्टाइल होता है, और उनके अपने ताल्लुकात होते हैं, उनके अपनी जो है गुफ्तगु होती है या मामला होता है, जो भी है एक दूसरे से ताउन हो कुछ भी हो सकता है, तो आदमी का ना होना बहुत बड़ा खला महसूस होता है कि भाई वो होते तो ऐसा ना होता, वो होता। हर फील्ड में आप देखें कि एक बड़े आदमी के इंतकाल के बाद लोग बाद में एक 10 साल 20 साल तक एक ही जो है बात को रिपीट करते रहते हैं, अगर वो होते तो ऐसा ना होता, वो होते तो ऐसा करने नहीं देते, वो होते तो ऐसा खामोश नहीं रहते, है कि नहीं? तो इस तरीके से लोगों में भी ऐसे लोग होते हैं जो
जिनका वजूद बाई से बरकत होता है, और जब वो हमसे दूर हो जाते हैं तो महसूस होता है कि हमने बहुत कुछ खो दिया है। और उसके बाद तीसरा जो ग्रोह है लोगों का, ये शहद के मक्खियों जैसा है। ये क्या है? शहद के मक्खियों जैसा। यानी शहद की मक्खी कहाँ बैठती है? गंदी जगह पर शहद की मक्खी नहीं बैठती। फूलों पर, फूलों का रस शहद की मक्खी चूसती है कि नहीं? और इसी तरह से दरख्तों पर बैठती है, हर जगह जहाँ अच्छी जगह जिसको कहते हैं, तो अच्छी चीज़ पर बैठती है, अच्छी चीज़ लेती है, अच्छी चीज़ रिस्क के तौर पर खाती है, और बहुत ही बेहतरीन चीज़ शहद की शक्ल में हमें अता करती है, जिसके ताल्लुक से अल्लाह सुबहान व तआला ने फरमाया उसमें लोगों के लिए शिफा है, उसमें लोगों के लिए शिफा है। तो हमें अच्छे लोगों के संग बैठना चाहिए, अच्छी बातें सुननी चाहिए, अच्छी बातें अक्स करनी चाहिए, अच्छी बातों के ऊपर अमल करना चाहिए, और अच्छी बातों ही को लोगों तक हमें पहुंचाना चाहिए। लेकिन ये तीन कैटेगरीज मैंने बता दिए, इसके बरअक्स कैटेगरीज भी होते हैं, बस बुराई को वहां डाल लें, ठीक है, बुराई को वहां डाल लें। बुराई अगर आप डालेंगे, एक आदमी अगर आता है तो क्या हलचल मचा देता है, हर आदमी उससे डर जाता है कि नहीं? हर आदमी उससे डर जाता है। यहाँ के नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में आता है कि एक शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठकर खड़े हुए और उसके इस्तिकबाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। जब वो शख्स चला गया तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इरशाद फरमाया, आप तो इस शख्स के ताल्लुक से ऐसी ऐसी बातें कर रहे थे, लेकिन जब आया वो तो आपने बड़े ही एहतराम के साथ उसका इस्तिकबाल किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्तिकान लिशर्र, इत्तिकान लिशर्र, उसके शर से बचने के लिए मैंने ऐसा किया। लोग होते हैं ऐसे, ठीक है। तो अगर ये चला जाता है लोगों के दरमियान से चला जाता है तो कमी महसूस नहीं थी, बल्कि लोग बोलते हैं कि बहुत अच्छा हुआ। फमा बकत अलैहिम समावात वल अर्ध, ना इन पर आसमान रोता है और ना ही जो है जमीन इन पर आंसू बहाती है। ये एक किस्म के दीमक होते हैं समाज के, जो अंदर से पूरा समाज को खा रहे होते हैं। और लोगों में ये जो मक्खी शहद की मक्खी कही गई है, इसके अलावा लोग होते हैं जो चेचक की मक्खी की तरह होते हैं। चेचक एक बीमारी है, चेचक एक बीमारी है जो मक्खी से फैलती है। तो ये मक्खी क्या करती है? गंदगी पर बैठती है, गंदगी लेती है, गंदगी खाती है और गंद को फैलाती है, गंद को फैलाती है। चुनांचे हमें किस सिफत का इंसान बनना चाहिए? लोग अलग अलग हैं, लेकिन हमें कैसा बनना चाहिए? अच्छे सिफत का इंसान बनना चाहिए, इसलिए कि अल्लाह सुबहान तआला अच्छे लोगों ही को पसंद करते हैं। यहाँ एक शार का कौल जो मैंने कोड किया है, जिसमें आप देख सकते हैं कि लोग जो है जिन पर ज़मीन और आसमान रोते हैं, जिन पर लोग आंसू बहाते हैं, जिनके जो दूर होने का दुख हर एक को होता है, वो पांच किस्म के लोग जो हैं यहाँ बयान हुए हैं। उसमें से इल्म और तकवा वाला इंसान, इल्म और तकवा वाला इंसान, मुत्तकी परहेजगार इंसान, ये अगर इसका इंतकाल हो जाता है तो बहुत बड़ा जो खला और कमी जो है वहाँ वाक़ हो जाती है। और दूसरा इंसान क्या है? आदिल हुक्मरान। कौन है? इंसाफ करने वाला राजा, इंसाफ करने वाला राजा। अगर आप जो अभी इंतकाल हुआ कुवैत के बादशाह के ताल्लुक से आप लें, बहुत ही खलीक इंसान थे, बहुत ही अच्छे अखलाक के मालिक इंसान थे। मैं समझता हूँ उनकी तरफ से किसी को तकलीफ़ पहुँची हो ऐसा नहीं है, और जहाँ तक मैंने पढ़ा है उनके ताल्लुक से बड़े मुत्तकी परहेजगार, सोम सलात के पाबंद और बड़े नर्म दिल है, नहीं बात समझ में आ रही? तो अब एक ऐसा हुक्मरान का इंतकाल हो जाता है, जैसे बाबा जाबिर थे, बाबा जाबिर का इंतकाल हुआ तो क्या हालत थी आपको मालूम है उस वक्त, जो भी लोग रहे होंगे है कि नहीं, क्या हालत थी? फिर लोग ऐसी तलाश में थे कि भाई आप क्या, कौन आएगा, कौन संभालेगा कोई? तो बहरहाल उसके बाद वारिस है, उन्होंने भी अच्छे तरीके से संभाला। तो बातें जो है ये उन्हीं के औलाद है, ये जो भी हैं उन्हीं के औलाद हैं। तो आदिल हुक्मरान अगर ये दूर हो जाता है, ये भी बहुत बड़ा घाटा होता है, बहुत बड़ा नुकसान होता है। उसके बाद वो आदमी जो दिन में ही नहीं रात की तारीखे में भी अल्लाह की इबादत करता है, अल्लाह के हुजूर खड़ा होकर गिड़गिड़ाता है, अगर ऐसा आदमी समाज से दूर हो जाता है, उसका इंतकाल होता है, तो वहाँ भी बड़ा नुकसान होता है। और उसके बाद एक ऐसा आदमी जिसके हाथ में हड्डी ही नहीं है, बगैर हड्डी के हाथ हाथ हो सकता है? इसका माना यह नहीं कि हड्डी नहीं है, बल्कि वो इतना सदका व खैरात करता है
कि वो अल्लाह की रहमत से कभी मायूस नहीं होता और अल्लाह सुबहाना तआला भी उसको देते जाते हैं और वो खर्च करते जाता है। ऐसा सखी जो इंसान होता है, इसका अगर कभी इंतकाल होता है तो यकीनन वो भी बहुत बड़ा नुकसान होता है। और इसी तरीके से बहादुर सिपाही जो होता है, जो समाज की रक्षा करने वाला होता है या अपने ख़ानदान की रक्षा करने वाला होता है, दीन की रक्षा करने वाला होता है, मुल्क की रक्षा करने वाला होता है, एक बहादुर सिपाही जो दूसरों के लिए अपनी जान को खतरे में डाल देता है, बल्कि खतरों का खिलाड़ी दूसरों के लिए बनता है, तो फिर ऐसे आदमी के दूर होने से, उसके इंतकाल करने से भी बहुत फ़र्क पड़ता है। और इन यही पाँच लोग हैं जिन पर दुनिया रो सकती है, यही पांच सिफत के लोग हैं जिन पर दुनिया रो सकती है। उसके बाद जो लोग हैं वो क्या हैं, बाकी जो लोग हैं वो आसानी और रहमत है, वो भी रहमत है, लेकिन इन जैसा इंपॉर्टेंट उन लोगों को नहीं होगा। उनकी वजह से आसानी हो सकती है, काम में आसानी हो सकती है, यानी ये जो काम करना चाहते थे उन्होंने उसका ताउन कर दिया है कि नहीं, बहुत सारी चीजें उसमें ताउन दूसरों का चाहिए और साथ में रहमत है। और इंसानों के अलावा जो बाकी मखलूकात हैं या वहशी जानवर हैं, ये सब क्यों हैं, तो यहाँ शायर ने कहा कि उनके ऐजाद करने में अल्लाह सुबहाना तआला की हिकमत है, और हिकमत ये है कि सारी दुनिया हमारी खिदमत के लिए अल्लाह ने बनाई, सारी दुनिया इंसान की खिदमत के लिए अल्लाह ने बनाई है, फिर हमें अल्लाह ने किस लिए पैदा किया, उमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हम सिर्फ और सिर्फ माबूद हकीकी अल्लाह सुबहानहु तआला की, अकेले अल्लाह सुबहानहु तआला की इबादत करें। तो चुनांचे इसको भी हम अल्हम्दुलिल्लाह जान लिए। अब यहाँ मुख्तसर तरीके से, कई बार आपने सुना होगा लेकिन मुख्तसर तरीके से इसको वो बयान करते हुए आगे बढ़ते हैं कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छे और बुरे दोस्त की मिसाल दी। आप दोनों चीज़ें वहाँ देख रहे हैं, एक तरफ आग है और दूसरी तरफ क्या है, भट्टी, एक तरफ भट्टी है दूसरी तरफ खुशबू है, दूसरी तरफ खुशबू है, तो दोस्त भी भट्टी और खुशबू की तरह, भट्टी और खुशबू की तरह। भट्टी के पास आप जाएंगे, कुछ ना कुछ चिंगारी आप पर पड़ेगी, कपड़ा जलेगा या कम से कम उसका धुआं की तकलीफ तो आपको उठानी ही पड़ेगी, है कि नहीं। वही इत्र के पास आप जाएंगे, आप खरीदेंगे, अच्छी बात है खरीदेंगे, अगर नहीं तो वो दो दोस्त है आपको गिफ्ट में भी दे सकता है, नहीं आप वहाँ खड़े भी रहे तो वो खुशबू आपके लिबास में आ ही जाएगी, खुशबू आपके लिबास में आ ही जाएगी। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तुसाहिब इल्ला मुमिना, तुम्हारी दोस्ती सिर्फ मोमिन से होनी चाहिए और तुम्हारे घर में खाना मुत्तकी परहेजगार ही खाए। शराबी को भी दावत दे रहे हैं, कबाबी को भी दावत दे रहे हैं, जानी को भी दावत दे रहे हैं, चोर को भी दावत दे रहे हैं, सबको बड़े इज्जत के साथ घर में बिठा कर खा रहे हैं, खिला रहे हैं, माजर सामान ये हो रहा है, समझिए। अब वो हो सकता है शक्ल में सियासतदान हो या वो कोई साइंसदान हो, लेकिन ये चीज़ होती है, मालूम है कि चोर है, मालूम है कि जानी है, मालूम है कि डकैत है, उसके बावजूद हम क्या करते हैं, उसको मनवाने के लिए या उससे अपना कोई काम बनवाने के लिए क्या है, घर बुलाकर दावत देते हैं। बल्कि ये भी देखा गया है कि शराब भी वहां मुहैया की जाती है, बल्कि ये भी मैंने सुना है सियासत के फील्ड में कि औरतों तक जो है उन तक पहुंचाया जाता है, इतना इंसान गिर रहा है। अल्लाह नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि तुम्हारे घर का खाना सिर्फ मुत्तकी पर हक है, और तुम्हारा जो दोस्त कौन हो, कोई अल्लाह टप ना हो बल्कि वो भी अच्छा हो। सुनांचे इसकी तरफ हमें ध्यान देना जरूरी है। उसके बाद अली रजी अल्लाह तआला का फरमान को हम जानते हुए आगे बढ़ते हैं। अली रजी अल्लाह तआला ने फरमाया, लोगों की तीन किस्में हैं, ये सब हमारे ही ताल्लुक से, हम ही हैं, कोई यहां तीसरा नहीं है, सब हमारे ताल्लुक से। उन्होंने कहा कि एक रब्बानी आलिम जो रब से डरता है, अल्लाह का तकवा इख्तियार करता है, दूसरा राह नजात पर इल्म हासिल करने वाला, यानी इल्म हासिल करने वाले बहुत सारे हैं, सब राह नजात पे नहीं है, लेकिन राह नजात पर इल्म हासिल करने वाला, अल्हम्दुलिल्लाह आप सब यहाँ क्यों जमा हैं, हम रब्बानी आलिम तो नहीं भी हो सकते, तो यहाँ हम क्यों जमा हैं, ताकि हम सीखें दीन को समझें, है कि नहीं, उसके मुताबिक अपनी जिंदगियों को हम संवारें, इसलिए हम जमा हैं। तो ये क्या है, राह नजात है, ये राह नजात है नहीं, हम मस्जिद की तरफ चल रहे हैं तो किसकी तरफ चल रहे हैं,
हम किसके मस्जिद की तरफ चलना माना क्या है? जन्नत की तरफ चलना है, है कि नहीं? हर कदम पर अल्लाह सुबहाना हो ताला बदले में क्या करते हैं, एक दर्जा जन्नत का बुलंद करते हैं हर कदम पर, और हर कदम पर एक हमारा गुनाह अल्लाह सुबहाना हो ताला माफ फरमाते हैं, है कि नहीं? और इन्हीं मसाजिद को अल्लाह ने फरमाया कि ये सबसे पसंदीदा जगह है अल्लाह सुबहाना हो ताला, सबसे पसंदीदा जगह। और ये जो महफिल है ना, ये जो महफिल, इसका माना क्या मालूम है? रियाजुल जन्नत। इसका नाम क्या मालूम है? ये जो महफिल हम बैठे हैं इसका नाम मालूम है? रियाजुल जन्ना। रियाजुल जन्ना हम वहाँ भी जाते हैं, मदीना जब जाते हैं तो वहाँ एक इलाका है जहाँ रियाजुल जन्ना कहते हैं, उसमें नमाज पढ़ने की कोशिश हर एक माशाल्लाह करते हैं। तो रियाजुल जन्ना, ये भी रियाजुल जन्ना है, ये जन्नत का बागीचा है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब भी तुम्हारा गुजर ये जन्नत के बागीचे से हो तो तुम पेट भरकर फल खाओ। मतलब क्या है? जितना हो सके उतना तुम इस्तिफादा करो, फायदा उठाने की कोशिश करो। तो हम फायदा उठाने की नीयत से आए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा है ना? अल्हम्दुलिल्लाह हो रहा है। तो उसके बाद तीसरा जो इंसान है वो कौन है? वो एक वहशी है, एक क्या बोलते हैं बकरा या मेंढा जिसको हम कहते हैं, उसके माने है कि जो भी पुकारता है उसकी तरफ चला जाता है, जिस तरफ भी हवा चली जाती है उस तरफ, यानी वो क्या है? ख्वाहिशात का गुलाम है, वो ख्वाहिशात का गुलाम है। इल्म की रोशनी उसे नसीब नहीं होती और उसी जिंदगी में कोई मजबूत सहारा मिलता नहीं, कोई मजबूत सहारा मिलता नहीं। तो हमें या तो रब्बानी आलिम बनना है या हमारे बच्चों को बनाना है, ठीक है, या नहीं तो हमें दूसरे दर्जे में रहना है। कौन सा है? तालिबे इल्म बनकर जिंदगी गुजारना है, ये तो मुमकिन है। लेकिन तीसरी जो सनफ लोगों की है इसमें हरगिज हमें नहीं होना है, तो इसकी तरफ हमें ध्यान देना जरूरी है। उसके बाद माज़ समाइन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इंशाल्लाह इससे बहुत फायदा आप लोगों को होगा, बल्कि बेस्ट इंफॉर्मेशन भी मैं कहूँगा इसको, कि एक आलिम का कौल है अगर आप लोगों के बारे में गौर करें तो आपको मालूम होगा कि वो चार किस्म के, कितने किस्म के लोग हैं अलग अलग अभी तक जानते हैं, अभी ये चार किस्म के बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसमें एक है खुदा का फरमाबरदार और ज़िंदगी में खुशकिस्मत, खुदा का फरमाबरदार और ज़िंदगी में खुशकिस्मत। दूसरा खुदा का फरमाबरदार ज़िंदगी में दुखी, खुदा का नाफरमान और ज़िंदगी में मस्त, खुदा का नाफरमान और ज़िंदगी में बदबख्त। चार आदमी हो गए, ठीक है, सारे लोग यही हैं, पूरे लोगों का आप इन चार में ला के रख दे सकते हैं, आपको कोई पांचवा नहीं है, ठीक है। इस तकसीम में अब जानते हैं क्या है, अगर आप खुदा के फरमाबरदार हैं और ज़िंदगी में खुश हैं तो ये फितरी बात है, आपको खुशी रहना है, ये क्या बिल्कुल ऐन फितरत है, फितरी बात है। क्यों? अल्लाह सुभान तआला फरमाते हैं मन अमिला सालिहन मिन ذكرٍ أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون। जो मर्द या औरत नेक अमल करे और वो मोमिन हो तो हम जरूर उसे पाकीज़ा जिंदगी देंगे। कौन बोल रहे हैं? अल्लाह सुभान व तआला। और हम जरूर उन्हें उनके बेहतरीन कामों के बदले में उनका अजर भी देंगे, बेहतरीन जिंदगी भी होगी और अच्छे काम के बदले में बेहतरीन अजर भी होगा, और अजर जन्नत की शक्ल में होगा और अजर अल्लाह सुभान व तआला के दीदार की शक्ल में होगा। सुभान अल्लाह, क्या ही वो मंजर होगा, सोचें थोड़ी देर के लिए मुअज्जज़ सामईन। और अगर आप अल्लाह के फरमाबरदार हैं लेकिन आपकी ज़िंदगी में आप दुखी हैं तो दो चीज़ें हो सकती हैं। अल्लाह के फरमाबरदार हैं, सौम सलात के पाबंद हैं, बहुत सारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह फ़राइज़ को हम अंजाम दे रहे हैं, लेकिन ज़िंदगी में दुखी हैं, ज़िंदगी में स्ट्रगल है, ज़िंदगी में कुछ तकालीफ है, कुछ मशाकिल है। तो यहाँ दो चीज़ें हो सकती हैं, क्या हो सकती हैं? दो चीज़ें हो सकती हैं जिसमें हमारा मुहासबा हम कर सकते हैं। कहने वाले को इसकी ज़रूरत जितनी है, सुनने वाले आपको भी उसकी उतनी ही ज़रूरत है, हम सब मोहताज हैं इन चीज़ों कह के। तो पहली जो चीज़ है, अल्लाह आपसे मोहब्बत करता है और आपके सब्र का इम्तिहान लेना और आपके दर्जात को बुलंद करना चाहता है। पहली चीज़ क्या है? पहली चीज़ क्या है? क्यों हम स्ट्रगल हो रहे हैं, क्यों हम तकलीफ़ों में हैं, क्यों हम मुसीबतों में हैं? ईमानदार होने के बावजूद, नमाज पढ़ने के बावजूद, रोजे रखने के बावजूद, इसलिए कि अल्लाह हमसे मोहब्बत करते हैं। जिम्मेदारी किस पर होती है, किस पर देते हैं आप? आपके दो दो लड़के हैं तो जिम्मेदारी किसको देंगे आप? जो जिम्मेदार
उसी को देंगे, है कि नहीं। तो अल्लाह सुबहाना व तआला कभी जिंदगी में हमें कोई स्ट्रगल का शिकार कर रहे हैं तो अल्लाह हमसे मोहब्बत कर रहे हैं क्योंकि हमारे पास ईमान है, हमारे पास ईमान की दौलत है तो अल्लाह हमसे मोहब्बत। और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोगों में अशद الناس بلاء عن الانبياء, लोगों में सबसे ज्यादा तकलीफ उठाने वाले, इम्तिहान का शिकार होने वाले, स्ट्रगल करने वाले कौन है? अंबियाए किराम अलैहिम सलात व सलाम है कि सुम्मल अमसल फल अमसल, फिर उनसे जो सिफात में करीब हैं, उनसे जो सिफात में करीब हैं वो है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी क्या बिल्कुल आरामदेह जिंदगी थी? मसाइल का सामना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं था, मशाकिल आपके को दरपेश नहीं थे, कितने चैलेंजेस थे? सबसे महबूब तरीन शख्सियत कौन है दुनिया में? अल्लाह की सबसे महबूब तरीन शख्सियत कौन है? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हो सकते हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुख पहुंच सकता है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मुसीबत का शिकार हो सकते हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई मसला हो सकता है, कोई मुश्किल पेश आ सकती है, तो हम कौन है? हमारे औकात ही क्या है? तो अल्लाह सुबहाना व तआला हमसे मोहब्बत कर रहे हैं, चुनांचे अल्लाह फरमा रहे हैं वला नब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुअ व नक्सिम मिनल अमवाल वल अनफुस वस समरात व बशिरिस साबिरीन, हम आपको आजमाएंगे, डर से भी कुछ आजमाइश होगी, भूख से भी कुछ आजमाइश होगी, कुछ मालों के नुकसान से भी होगी, कुछ जानों के नुकसान से भी होगी, कुछ फलों के नुकसान से भी होगी, नुकसान किसी न किसी तरीके से होगा और ये हमारी आजमाइश होगी। खुशखबरी किसके लिए है? वो बशरिस साबिरीन, सब्र करने वाले कौन है साबिरीन? الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون, इसको बांध के रख लीजिए प्लीज, ये दुआ पढ़ याद रख लीजिए, कभी भी कोई तकलीफ हो, कोई मसला पेश आए, कोई चीज खो जाए, हमें फौरन क्या करना है? सब्र करने वाले में जमा हो जाना, क्या कहना है हमें? इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैही राजिऊन, ये पहला। दूसरी चीज क्या होती है? आप इताअत में, हमारी जो इताअत है अल्लाह सुभान व तआला के तहत, इसमें कुछ खामियां हैं, हमारे अपने कुछ गुनाह हैं जो हम नजरअंदाज कर रहे हैं और तौबा करने में ताखीर कर रहे हैं, इसलिए अल्लाह सुबहानहु ताला हमारा इम्तिहान ले रहा है ताकि हम उसकी तरफ पलट जाएं, ताकि हम उसकी तरफ पलट जाएं। बच्चे को आप पनिश करते हैं, किस लिए पनिश करते हैं? जो बिगड़ जाए या सुधर जाए, ठीक ना? तो अल्लाह सुबहानहु ताला की जो ज़ात है 70 माओं से ज़्यादा रहम करने वाली ज़ात, वो कैसे हमसे हमारे साथ जो है जुल्म जबरदस्ती का मामला करेंगे? तो नहीं हो सकता ना, है कि? तो अल्लाह सुबहानहु तआला रहीम है, शफीक है। कुल या इबादिल्लज़ीना असरफू अला अन्फुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाहा यग़फिरुज़्ज़ुनूबा जमीअन, चुनांचे अल्लाह कुरान में फरमाते हैं वला नुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबर लअल्लहुम यरजिऊन, और जरूर हम उन्हें चखाएंगे कुछ नजदीक का अजाब उस बड़े अजाब से पहले। ये छोटा है, कोई मुसीबत आ गई, छोटी मुसीबत है, अगर हम नहीं पलटे, तौबा नहीं किए, बुरा अमल हमने नहीं छोड़ा, तो बड़ी मुसीबत हमारे लिए तैयार, बड़ी मुसीबत हमारे लिए तैयार है। अल्लाह सुभान व तआला उस बड़ी मुसीबत का शिकार हमें करना नहीं चाहते, इसलिए छोटी मुसीबत के जरिए हमें होशियार करना चाहते हैं, हमें जगाना चाहते हैं कि हम जो है अल्लाह सुभान व तआला की तरफ पलट जाए, अल्लाह सुभान व तआला तरफ पलट जाए, इसको इंशाल्लाह याद रखें। उसके बाद माज़ा सामईन, अगर आप अल्लाह के नाफरमान हैं लेकिन ज़िंदगी में खुश हैं, मस्त हैं, तो दीर वाला है, समझे जी? नाफरमान हैं, गुनाह पे गुनाह कर रहे हैं, ठीक है, गलत कमाई है, गलत ताल्लुकात हैं, सारी चीज़ें गलत हैं, लेकिन उसके बावजूद भी खुश हैं, मैं मस्त हूँ, मैं खुश हूँ, मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, तो आप होशियार हो जाएं, हाँ, पारा होशियार, क्योंकि एक महलत है और ये जो मरहला जिसमें हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं ये बदतरीन ज़िंदगी का मरहला है और इसका जो नतीजा है वो बहुत ही संगीन और भयानक होने वाला है, और अल्लाह की तरफ से एक धचका ऐसा लगेगा कि सारी की सारी जो इमारत हमने बनाई रखी है ये सारी की सारी पल भर में जो है ख़त्म हो सकती है, और आपने हमने इस पर गौर नहीं किया, अल्लाह की तरफ नहीं
پلٹے تو بہت دیر ہو جائے گی۔ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا علیہم ابواب کل شیء حتی اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغتا فاذا هم مبلسون۔ یہ قرآن کی آیت ہے دوستو، اب سمجھ رہے نا، رزق کے دروازے تقوی سے کھلتے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن رزق کے دروازے کبھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ بطور امتحان بھی کھولتا ہے۔ چنانچہ اللہ فرماتے ہیں پھر جب انہوں نے بھلا دیا جو نصیحتیں ان کو کی گئی، ہم نے ان پر ہر چیز کے دروازے کھول دیے، فتحنا علیہم ابواب کل شیء، ہر چیز کے دروازے ہم نے کھول دیے، یہاں تک کہ جب وہ خوش ہو گئے، مست ہو گئے اس پر جو انہیں ملا ہے، تو ہم نے اچانک انہیں پکڑ لیا۔ قارون کی دولت، اتنی دولت آج کسی کے پاس ہے؟ کوئی بول سکتا؟ آج بھی اس کی دولت کے پیچھے پڑے ہوئے لوگ، خود وہی چل ہی رہی ہے، لیکن فرعون کی دولت سے بڑھ کر کسی کی دولت ہے؟ لیکن ان کو برباد کرنے میں پل بھر کا وقت نہیں لگا۔ اب دیکھیں، راتوں راتوں کی رات اپنے گھر سمیت، خزانہ سمیت قارون جو ہے زمین میں دھس گیا، دھسا دیا گیا۔ تو اللہ سبحانہ وتعالی یہاں فرما رہے ہیں کہ جو ہماری نصیحتوں کو بھلا دیں گے تو ان کے لیے دروازے تو ہم کھول دیں گے، لیکن یہ دروازے کھولنا، یہ رزق دینا ان کے لیے کیا ہے؟ ایک چتاونی ہے، ایک وارننگ بیل ہے، اگر وہ ہوشیار ہو گئے اچھی بات ہے، ورنہ اس کے بعد ان کی جو درگتی ہوگی وہ بہت ہی سنگین اور بھیانک ہوگی۔ اور آخری جو چیز ہے وہ یہ ہے، اگر آپ اللہ کے نافرمان ہیں اور زندگی میں دکھی ہیں تو یہ ہونا ہی ہے۔ اللہ کے نافرمان ہیں، زندگی میں دکھی بھی ہیں، تو یہ تو ہونا ہی ہے۔ کیوں ہونا ہی ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا۔ اللہ فرماتے ہیں اور جس نے میرے ذکر سے منہ پھیرا بے شک اس کے لیے تنگ زندگی ہے، مَعِيشَةً ضَنْكًا، تنگ زندگی، دنیا میں بھی تنگ زندگی، خبر میں بھی تنگ زندگی، آخرت میں بھی تنگ زندگی، دین پر عمل کرنا بھی اس کے لیے مشکل ہے، دین پہ عمل کرنا بھی اس کے لیے مشکل ہے، ہر چیز تنگ۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کے دل میں اللہ کا ذکر نہیں ہے، اللہ کا ذکر اس میں دل میں نہیں ہے، اور اللہ کے ذکر سے ہی انسانوں کے دل مطمئن ہوتے ہیں۔ یہ میری اور آپ کی بات نہیں ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بات ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، جان لو کہ اللہ کے ذکر سے ہی دل جو ہے مطمئن ہوتے ہیں۔ چنانچہ یہ چار کیٹیگریز میں کہاں ہیں ہم، ہمیں اپنے آپ کو ڈھونڈنا ہے، اور جو کام کرنا ہے اس کو، اگر پہلے کیٹیگری میں ہیں اللہ کا شکر بجا لائیں اور استقامت سے آگے بڑھیں، اگر آپ دوسری کیٹیگری میں ہیں تو آپ توبہ کریں، تیسری کیٹیگری میں ہیں تو آپ ہوشیار ہو جائیں، اگر چوتھی کیٹیگری میں آپ ہیں تو بہت ہی خطرناک مرحلے میں آپ پہنچ چکے ہیں۔ چنانچہ معاذ سمعین، ملنے جلنے میں لوگوں کے اقسام مختصر طریقے سے میں شارٹ کرتے ہوئے آگے بڑھوں گا کیونکہ وقت ہمارے پاس کم ہے۔ پہلے جو قسم ہیں، جو روزمرہ زندگی میں لوگوں سے ملتے ہیں نا، ملاقات کرتے ہیں، تو روزمرہ زندگی میں کچھ لوگ ہوتے ہیں غذا کی طرح، یہ کون ہے؟ یہ علماء ہے، یہ ربانی علماء ہیں، ان کو چھوڑ کر ہم زندگی گزار نہیں سکتے۔ اگر ان کو چھوڑ کر ہم نے خود کو بلڈ کرنے کی کوشش کی، ہمارے میں ہزار اسکلز ہو سکتے ہیں، ہزار جو ہے ٹیلنٹ ہمارا ہو سکتا ہے، لیکن بغیر اہل علم کے رہنمائی کے ہم نے اپنے آپ کو بلڈ کرنے کی کوشش کی تو ہم گمراہ ہوں گے، اور ہمارے ساتھ ڈھیر سارے لوگوں کو گمراہی کے راستے پر لے جائیں گے۔ اس کی زندہ مثالیں آپ بہت ساری دیکھ سکتے ہیں، زندہ آج کی تاریخ میں بھی ہیں اور ماضی میں بھی۔ تو چنانچہ علماء کو چھوڑا نہیں جائے۔ دوسری جو قسم ہے یہ دوا کی مانند، یہ کیا ہے؟ دوا کی مانند ہے، تو بیمار ہونے پر دوا کی ضرورت پڑتی ہے، اگر ہم بیمار نہیں ہیں، صحت مند ہیں، تو پھر ان کی ضرورت کیا ہے کہ نہیں؟ اور دوا بھی ہم کیسی لیں گے؟ جیسی بیماری ہوگی ویسی دوا لیں گے، ایسا نہیں کہ بیماری چھوٹی ہے اور ہم جو ہے بہت پاورفل دوا لے رہے ہیں جو کہ بہت صحیح نہیں ہے، بلکہ پین کلر جو عام طور پہ لوگ استعمال کرتے ہیں، خاص کر کویت میں، کیونکہ سپیڈ ریلیف کے طور پہ لوگ یہ کرتے ہیں، لیکن یاد رکھ لیں کہ یہ اچھی چیز نہیں ہے، کیونکہ جب عمر بڑھے گی تو اس کا جو اثر ہے آپ کے رگوں پر ہوگا اور آدمی پورا ڈھیلا ہو جائے گا۔ چنانچہ پین کلر سے جتنا ہو سکے آپ
परहेज करें और उसको सही तरीके से दूर करने की कोशिश करें। ठीक, तो तीसरी जो किस्म है वो ये है, बीमारी की तरह है। तो बीमारी कभी किसी को छोटी बीमारी होती है, कभी किसी को बड़ी बीमारी होती है कि नहीं। कभी कभी बीमारी छोटी होती है, मसला छोटा होता है, लेकिन आप सो नहीं सकते। मिसाल के तौर दांत का दर्द, यानी दांत का दर्द ऐसा होता है कि बिल्कुल छोटी जगह है, मामूली जगह है, लेकिन इतना तकलीफ दे होता है कि आपको रात भर नींद नहीं आती, कुछ खा नहीं सकते, आप बात नहीं कर सकते हैं, एक किस्म की जो है टेंशन होता है। तो बहरहाल ये लोग भी जो है ऐसे कुछ होते हैं जो बहुत टीच करते हैं और बहुत तकलीफ हमें देते हैं, लेकिन छोटे होते हैं। और उसके बाद चौथी जो किस्म है वो जहर की तरह, वो क्या है, जहर की तरह है। और ये शिर्क को बिदात करने वाले लोग होते हैं जिनसे हमारी दुनिया व आखिरत दोनों जो है बर्बाद हो सकती है। और उसके बाद पांच बातचीत में लोगों की अकसाम अगर हम जानें तो मुख्तसर तरीके से मैं कहूँगा, बातचीत जब करते हैं उसमें एक जाहिल, उससे हमें दूर रहना है। दूसरा अहमक, बेवकूफ़। जाहिल मतलब उसको कुछ नहीं मालूम, जाहिल अलग है, अहमक अलग है कि, तो अहमक तो इसका कोई बात बराबर नहीं होती, कोई इसका अमल बराबर नहीं होता, यह अहमक से भी हमें दूर रहना है। गुस्से वाले से हमें दूर रहना है। और एक इंसान होता बोझ, ये क्या है, ज़मीन पर धरती पर बोझ है इंसान, बल्कि ख़ानदान पर बोझ है, बल्कि उसके अपने रिश्तेदार चाहते हैं कि भाई कब जाएगा, है कि क्यों, वो इतना बोझ बन गया होता है उनके लिए। तो ऐसे लोग भी होते हैं खासकर बातचीत के मामले में। और इसमें देखिए, बात अच्छी पूरी तरीके से नहीं करता और ना ही बात पूरी तरीके से सुनता है, ना सवाल पूरे तरीके से पूछता है और ना सवाल पूरे तरीके से जवाब पूरे तरीके से समझता है। ऐसा अगर आदमी है तो उसे होशियार है। पांचवा जो आदमी है ज़िद्दी है, वो पूरा जाहिल व अहमक है, और इससे दूर रहना ही बेहतर है। क्योंकि आप उससे इख्तलाफ करेंगे तो इख्तलाफ करेगा, आप उससे इत्तिफाक करेंगे वो इख्तलाफ करेगा, अगर आप इख्तलाफ करेंगे वो एतराज़ करेगा, आप इख्तलाफ करेंगे तो वो एतराज़ करेगा। तो आप उससे करीब होंगे तो वो मगरूर हो जाएगा, आप अगर उससे दूर हो जाएंगे वो दुखी हो जाएगा। ठीक है, तो ये छठा आदमी कौन है, बिदात का ऐजाद करने वाला है, इससे भी हमें परहेज करना चाहिए। हादिसात में यानी इंसिडेंट्स होते हैं, इंसिडेंट्स होते वक्त लोगों की बिहेवियर कैसा होता है, ये उसके ताल्लुक से है। पहला आदमी क्या है, यह हादिसात का क्रिएट करने वाला होता है, अच्छे हादिसात का क्रिएट करने वाला, तो यह हादिसात से मुतासिर नहीं होता। अगर कोई हादिसा हो भी गया, एक्सीडेंट हो भी गया, तो यह सोचता है कि मुझे क्या करना चाहिए कि कल हादिसा ना हो, कल लोग ना मरे, कल नुकसान ना हो। तो यह क्या करता है, क्रिएटिविटी लाकर उस हादिसे को दूर करने की कोशिश करता है। बात समझ में आ गई, एक आदमी। दूसरा आदमी क्या है, वो कोई वाकया पेश आता तो उसको हजम ही नहीं होता, वो मानता ही नहीं, क्या होता नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, वो मानता ही नहीं उसको, और हमेशा वो क्या है, चीखता चिल्लाते रहता है, तब्दीली उसको बर्दाश्त नहीं होती, हादसा अच्छा बुरा कुछ भी हो। तीसरा क्या है, हैरान गली परेशान हो, कहीं हुआ ऐसा, कौन कर रहा है, अब ऐसा कुछ भी उससे फायदा नहीं रहता, लेकिन वो हैरत से सोचता ही रहता। चुनांचे हादसात के मामले में हमें ये होना चाहिए कि प्रॉब्लम अगर आ गया है तो नेक्स्ट क्या है, इसका सोल्यूशन क्या है, भाई मुझे ही क्यों मुसीबत आई, मुझे ही क्यों तकलीफ है, मुझे ही क्यों मसाइल है, नहीं ये मसाइल मुझे नहीं आ सकते, मैं इन मसाइल में घिर नहीं सकता, तो मैं खुद अपने आप को धोखा दे रहा हूँ। उसके बाद ताउन में यानी मदद करने में, आखिर में आ गए हम लोग ताउन में यानी मदद करने में लोगों की अकसाम हम जाने। मुख्तसर अंदाज में पहला जो ग्रह है वो मदद करता है और मदद तलब भी करता है, यानी आपको मदद भी करता है और आपसे कभी ज़रूरत पड़े तो तलब भी करता है, तो ये पहला ग्रह है जो अच्छा है कि। दूसरा क्या है, वो ना मदद करता है और ना मदद तलब करता है, वो किसी की मदद नहीं करता और किसी से वो हेल्प नहीं मांगता। तो ये अब अच्छा तो इसको नहीं बोलेंगे, लेकिन बुरा भी ये है नहीं है, क्योंकि ना उससे डरने की ज़रूरत है कि वो दुश्मन है, ना ही दोस्त है कि उससे कोई उम्मीद रखी, ना दोस्त है ना दुश्मन है, तो इससे कोई ये नहीं। तीसरा जो है क्या, मदद मांगता है लेकिन मदद नहीं करता, मदद तो लेता है लेकिन सामने वाले की मदद नहीं करता, ये सबसे जलील खार और बदबخت इंसान है कि जब इसकी ज़रूरत पड़ती है तो बड़े ही जो है अवभगत के साथ आकर जो है आपको मनवा लेता है, आपसे ताउन ले लेता है, लेकिन आपको जब मदद की ज़रूरत पड़ती है तो वो मदद नहीं करता। ये हमारे रिलेशन्स में भी ऐसे लोग हो सकते हैं या हमारे पहचान के लोगों में हो सकते हैं। चौथा आदमी क्या है, वो मदद करता है लेकिन मदद नहीं मांगता, ये बेस्ट है।
जो मदद करता है और मदद नहीं मांगता। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अल यदुल उलिया खैरुम मिनल यदिस सुफला, कि ऊंचा जो हाथ है ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है। अब आखिर में हम आ गए हैं कि ज़मीर होता है, हर आदमी का एक ज़मीर होता है ना, हर आदमी का एक ज़मीर, ज़मीर के हिसाब से लोगों के अकसाम। पहली किस्म जिंदा ज़मीर, जिंदा दिल बोलते ना, सुने होंगे आप, जिंदा ज़मीर, जिंदा दिल। तो यह आदमी क्या है, ये सही को पहचानता है, गलत की मजम्मत करता है और अपने कौम के जो मसाइल हैं, उम्मत के मसाइल हैं, उसका दुख दर्द है और उसकी उम्मीदें हैं, सारी चीज़ों को ये शेयर करता है, बांटता है, बल्कि किसी को तकलीफ पहुंची तो तसल्ली देता है, दिल बहलाता है और सच्चे मोमिनों के लिए नर्म होता है, जालिमों के लिए सख्त होता है, जालिमों के लिए ये सख्त हो। ये कौन है, जिंदा दिल इंसान, जिंदा दिल इंसान। दूसरा आदमी कौन है, पोशीदा जमीर, पोशीदा जमीर। अल्लाह सुभान व तआला कुरान में इसकी मिसाल दिए हैं कि अल्लाह ने दो मर्दों की मिसाल बयान फरमाई है, उनमें से एक गूंगा है जो किसी शय पर कुदरत नहीं रखता और अपने आका पर सिर्फ बोझ है, अपने आका पर सिर्फ बोझ है, उसका आका उसे जिधर भेजता है वो कोई खैर लेकर नहीं आता, तो क्या वो और दूसरा जो कि ऊपर जिक्र हुआ है, हाँ, वो दूसरा जो कि अदल का हुक्म देता है, सीधे रास्ते पर भी है, क्या दोनों बराबर हैं, ये दोनों बराबर नहीं हो सकते, ये चीजें जमीर के ताल्लुक से। तीसरा आदमी कौन है जी, मुर्दा जमीर, तीसरा आदमी कौन है, मुर्दा जमीर, जिसका दिल मर चुका है, मुर्दा दिल, जिसका दिल मर चुका है, इसकी बुराई उसकी भलाई पर गालिब है, इसकी बुराई क्या है, उसकी भलाई पर गालिब है और उसमें कोई भलाई नहीं, वो सिर्फ बुराई में शरीक होता है और बुराई का हुक्म देता है, नेकी से रोकता है और अपने हाथ बांध कर रख लेता है और अल्लाह को भूल जाता है। तो सोचें कि ये जो ज़मीर के जो अकसाम हमारे हमारे दिल के जो अकसाम बयान हुए हैं, इसमें से हमारा दिल जो है किस जगह है। और गुस्सा करने वाले में चार किस्म है, ये जल्द गुस्सा हो जाता है और जल्द राजी हो जाता है, जल्द गुस्सा होता है, जल्द राजी होता है, इसमें प्लस क्या है, जल्द राजी हो जाता है, बुराई क्या है, जल्द गुस्सा होता है। ओके, दूसरा शख्स कौन है, देर से गुस्सा होता है और देर से राजी होता है, देर से गुस्सा होता है और देर से राजी होता है, ये बिल्कुल अच्छी चीज नहीं है, बिल्कुल अच्छी चीज नहीं है। और जल्द, उसमें अच्छी चीज़ क्या है, देर से गुस्सा होता है, अच्छी चीज़ क्या है, देर से गुस्सा होता है, लेकिन राजी जल्दी नहीं होता। तीसरा क्या है, जल्द गुस्सा होता है और देर से राजी होता है, वहाँ जल्द गुस्सा हुआ जल्दी राजी हो गया, ये जल्दी गुस्सा हो जाता है और देर से राजी होता है, इसमें कोई भी भलाई नहीं है, गुस्सा भी जल्दी आता है और राजी भी ये जल्दी नहीं होता। आखिरी जो आदमी है, देर से गुस्सा होने वाला है और जल्दी राजी होने वाला है, देर से गुस्सा होने वाला और जल्दी राज। सबसे बेस्ट कौन है चारों में, चौथा वाला, जो देर से गुस्सा होता है और जल्द ही कोई भी सारी बोलता है तो राजी हो जाता है। तो माज़ा सामईन, इंसान हम हैं, अल्लाह सुभान व तआला ने हमें अशरफुल मखलूकात बनाया है और हमें जो खसाई दी उसमें जज्बा मोहब्बत है, जज्बाए मोहब्बत है, एक दूसरे से जो है मोहब्बत का मामला हमें करना चाहिए। और इसी तरीके से अल्लाह सुभान व तआला हमें किस लिए पैदा किया, याद रखें, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना ताअत के लिए कुछ कम ना थे कर्रो बयां, है कि नहीं। हमें अल्लाह सुबहाना तआला, हम एक दूसरे का दर्द को समझ सकें, एक दूसरे का दुख बांट सकें, है कि नहीं, एक दूसरे का मदद जो है कर सकें, अल्लाह ने इसीलिए पैदा किया। इंसान का माना ही क्या है, मोहब्बत करने वाला, उन्स रखने वाला, इंसान का माना ही क्या है, मोहब्बत करने वाला। अगर हम मोहब्बत नहीं किए तो हमारी खसलत को हम खो देंगे। और इसी तरह से खुदी, खुदी किसको बोलते हैं, ईगो, आना बोलते हैं खुदी, ईगो, ईगो बोलते हमको बुरा लगता है। दोस्तों ईगो बुरा नहीं है, लेकिन ईगो की तरबियत ना हो तो बुरा है। खुदी जो है, या अगर इसकी सही तरबियत, इस्लामी तरबियत हो गई तो ये सर कटाएगा लेकिन ईमान को नहीं बेचेगा, ईमान का सौदा नहीं करेगा, क्योंकि उसका खुदी उसकी इजाज़त नहीं देता। तो खुदी की सही तरबियत हो जाए तो यही ईगो हमारे लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, इसकी अगर गलत तरबियत हो जाए तो यही ईगो हमारे लिए नुकसानदेह भी हो सकता है। आखिर में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से अपनी बात को हम ख़त्म करेंगे। अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत है, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس معادن كمعادن الذهب والفضة। क्या फरमाया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि लोग
कान की मिसल हैं। कान मतलब सोने की कान, ठीक है, कोयले की कान, चांदी की कान, इसको कान बोलते हैं, ये नहीं, ठीक है। तो वहां से सोना निकाला जाता है, चांदी निकाला जाता है, कोयला निकाला जाता है, इसको क्या है, कान बोलते हैं, ठीक है। तो लोग किसके मिसल हैं, कान के मानिंद होते हैं, ठीक है। जिस तरह सोने और चांदी की कानें होती हैं, जो लोग जाहिलियत में अच्छे थे वो इस्लाम में भी अच्छे हैं, बशर्ते कि वो दीन की समझ बूझ रखते हों, वो दीन की समझ बूझ रखते हों। तो माज़ा सामईन, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत अच्छी बात यहाँ की कि वो सोना थे जाहिलियत में भी, तो इस्लाम में आने के बाद और निखरेंगे वो, क्योंकि इस्लाम उस मिट्टी में दबे सोने को निकाल कर उसको धोकर कीमती बनाकर मार्केट में लाता है, ये इस्लाम की खासियत है। चांदी है तो उस मिट्टी को दूर करके उसकी जो असलियत है उसको लाकर मार्केट में खड़ा करता है। अगर हीरे जवाहरात हैं, कानों में मिलती हैं, वो भी उसको भी उन कोयलों के दरमियान से लाकर पब्लिक में इस्लाम पेश करता है। तो अगर ये अय्याम में जाहिलियत में सोना है तो इस्लाम में भी ये सोना होंगे, अय्याम में जाहिलियत में चांदी है तो इस्लाम में भी चांदी होंगी, अगर अय्याम में जाहिलियत में ये हीरे जवाहरात हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम में भी इनका ये जो रोशनी है वो और चमकेगी। चुनांचे मुअज़्ज़ज़ सामईन, इस्लाम वो दीन है जो हमको दिन ब दिन जो है अल्हम्दुलिल्लाह अच्छाई की तरफ ले जाता है और कमाल की तरफ हमें सफ़र करने की तरफ की तलकीन करता है। तो हमें चाहिए जो भी चीज़ें यहाँ हमारे ही ताल्लुक से बयान हुई, कोई तीसरा तो शख्स नहीं, हम ही इंसान हैं और हमारे ही बिहेवियर के ताल्लुक से और हमारे ही नफ्सियात के ताल्लुक से यहाँ बातें आई हैं। बहरहाल अल्लाह सुबहाना तआला की ज़ात से दुआ है कि अल्लाह सुबहाना तआला जो भी बातें कही और सुनी गई हैं उस पर अमल करने की तौफीक पहले कहने वाले मुझको और आप सबको अल्लाह सुबहाना तआला अता फरमाए। अंदाज बयान गरचे बहुत शोख नहीं है, शायद के उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात। अल्लाह सुबहाना तआला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।